Yeah, आदर्श जाटव निठोरा, गौरव जाटव नंबरदार, with परवीन आलमपुरिया। नारीस करे जाटव की, नारीस करे जाटव की, इतिहास रचा देंगे ये छोरे जाटव के, उधम मचा देंगे ये छोरे जाटव के, इतिहास रचा देंगे ये छोरे जाटव के। इनसे भई टकरावे तो उनका नाश ये कर दे, जो इनसे भई टकरावे तो उनका नाश ये कर दे, आग लगा देंगे